लगता है बराबर करना पड़ेगा। चलो थोड़ा और निकाल देता हूँ। ये तो अब भी बराबर नहीं हुआ। ये मोटा क्या कर रहा है? कहीं ये पागल तो नहीं हो गया? अबे मोटे, तू ये क्या कर रहा है? तू देख नहीं रहा मैं पानी लेकर जा रहा हूँ। अरे लेकिन इसमें पानी कहाँ है? देख, पानी ऐसे लेके जाया जाता है। भाई मेरा संतुलन नहीं बन रहा है, मैं पीछे पकड़ लूँ क्या? चल ठीक है, तू पीछे ही पकड़ ले। चल अब जल्दी से लेकर चल, नहीं तो लेट हो जाएगा।